इस रंग की आंखों वाले कबूतर बहुत खास होते हैं और बहुत कम देखने के लिए मिलते हैं। इसका नाम कोकिला है। इसके पैर में जो चोट लगी थी अब वो धीरे धीरे रिकवर हो रही है और मेरी बहन यहाँ पे इसको इनकरेज करी थी कि बेटा आप उड़ सकते हो और उड़ सकते हो। फिर हमने इसको बाहर बारिश में रखा ताकि इसको देख के थोड़ा अच्छा लगे बाहर का इन्वायरमेंट। अच्छा, बच्चे किसी के भी हों, इंसानी को हों, बर्ड्स के हों या एनिमल्स के हों, उनके खाने को लेके हमेशा नखरे ही रहते हैं। यहाँ देखो, जब मेरी बहन इसे खिला रही थी अमरूद तो ये पीछे हो रही है कि मैं नहीं खाऊंगी, मैं नहीं खाऊंगी, नखरे कर रही है बिल्कुल प्यारे से बच्चे की तरह। और जब इसको खजूर दिया, खजूर इसको बहुत पसंद है, तो बड़ी चाव से मांग मांग के खुद खा रही थी खजूर। बस ये प्रे करो कि ये जल्दी ठीक हो जाए, अपने घर चली